खामगाव येथील अंजुमन हायस्कूल व ज्युनियर कॉलेजला फौजिया खान यांनी भेट दिली ब्रिटिश काळातील ही संस्था शंभर वर्ष जुनी आहे या संस्थेच्या प्रयोगशाळेतील संपूर्ण पायाभूत सुविधा पाहण्याची संधी मिळाली संपूर्ण कामकाज पाहून ते खूप प्रभावित झाले या संस्थेने प्रभावशाली आणि एक अनुकरणीय शाळा उभी केली आहे इथे विद्यार्थ्यांना अशा सुविधा मिळत आहे ज्या महाविद्यालय वरिष्ठ महाविद्यालय किंवा अभियांत्रिकी महाविद्यालय अशा अनेक ठिकाणी उपलब्ध नसतील येथे विद्यार्थ्यांना शालेय स्तरावर सर्व सुविधा आहेत ज्याचा विद्यार्थी पुरेपूर फायदा घेत व्यवस्थापन खूप चांगले आहे, आहे। ही आनंदाची बाब आहे ही एक उत्तम उदाहरण शाळा आहे निजामकालीन या शाळेला शासनाकडून त्यांना कोणतीही मदत मिळाली नाही आणि हा या शाळेवर अन्याय आहे सरकारने या संस्थेकडे बघावे एवढेच नाही तर त्यांना मोठा पुरस्कार मिळाला पाहिजे होता अठ्ठावीस फेब्रुवारी रोजी दुपारी चार वाजता स्थानिक अंजुमन हायस्कूलच्या हॉलमध्ये वितरण कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले होते या प्रसंगी कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी बेरार तालीमी कारवाचे अध्यक्ष व माजी मंत्री प्राध्यापक खान मोहम्मद अजहर हुसेन तर प्रमुख पाहुणे म्हणून राज्यसभा सदस्य खासदार फौजिया तहसीन खान माजी आमदार राणा दिलीप कुमार साणंदा अंजुमन मुफीदुल इस्लाम संस्था अध्यक्ष डॉ वकार उल्लक खान मुफ्ती अशफाक अहमद देवेंद्र देशमुख सैयद इसहाक राही सरफराज नवाज खान गनी गाझी अब्दुल रशीद जमादार मंचावर विराजमान होते तिलावती कुराण पाकने कार्यक्रमाची सुरुवात करण्यात आली अध्यक्ष प्रमुख पहुने पुष्पगुच्छ दे स्वागत कर तो बेटा, बेटा जो है वो डॉक्टर है और सबकी मदद करता है आपने ही कहा यहाँ पर मैं जानती हूँ कितने लोगों को मुफ्त में इलाज करना सबके लिए खिदमत करने का जज्बा बेटी को और भी अच्छी तरह जानती हूँ वो भी डॉक्टर है लेकिन वो मेरे भाई की बीवी भी है मेरी भाभी है और उस लड़की के बारे में कोई भी गवाही देगा कि वो एक मिसाली बहू है, है। अच्छा। उससे बेहतर बहू नहीं हो सकता सबका सब प्यार करने वाली सबके लिए मतपुर करने वाली जो तरबियत की बात है तालीम की है तरबियत की उस घर के लोगों को इतना खुश रख सको कि वो घर के लोग ऐसे स्टेज पर खड़े होकर बोल सके कि अगर तबीयत हो तो ऐसी हो और इसीलिए हम सबकी नई जिम्मेदारी है तालीम भी तबीयत शुक्रिया डॉक्टर वकार उल्लक खानियानी कार्यक्रमा से प्रासाविक मानले त्यानंतर स्पर्धा परीक्षित प्राविण्य प्राप्त विद्यार्थ्यांना शाळानिहाय पुरस्कार वितरण करण्यात आले कार्यक्रमाच्या पूर्वी फौजिया खान मोहम्मद अजहर हुसेन व इतर मान्यवरांनी शाळा परिसरातील सर्व विभागाची बारकाईने पाहणी केली व समाधान व्यक्त करून कौतुक केले

ने फिर उसमें भी वही हाल एम एस फिजिक्स का यह हाल है आज भी कि उसमें पांच नंबर से ज्यादा किसी भी बच्चे ने वो नहीं मैं यार तीसरी मर्तबा निकालूं, ये ऐड मैंने तीसरी मर्तबा निकालू पिछले हफ्ते उसके इंटरव्यू साथ उसमें आठ नंबर से ज्यादा किसी ने नाम मारा नहीं यानी ये टीचर्स के लिए ये एमएससी की बात करूं मैं

की की में तो के ऊपर राज्य सभा राज्यसभा सदस्य लिए उनके साथ आए उनके भाई आज प्रोग्राम के लिए आए हुए किसान भाई साहब पाठ साहब देश को भी

पत्रकार और युवा साथी आज ही खास तौर पर अरुण जिया और खासा इस स्कूल में आने के बाद निश्चित रूप से उनकी याद को तो फायदे उठाने क्योंकि मैं भी उनके साथ लगभग दस साल तक नगर परिषद में उनका मार्गदर्शन मुझे भी मिला उनकी काम करने की स्टाइल और खास तौर पर हमारे कॉम के बच्चों के लिए तो तालीम देने के लिए जो जद्दोजहद हमेशा चलती थी उस माध्यम से अच्छा दायरा दायरे कई होते हैं मगर इस एनिमल स्कूल का नाम पूरे महाराष्ट्र में करने का काम और यहाँ बच्चों को खासतौर दो तो तो पर हमारे मुस्लिम भाइयों के बच्चे जो होते हैं उनको तो तालीम देने का काम और उनको अपने पैरों पर खड़ा तो करने का काम हमारे मरूम अब्दुल साहब ने किया इसलिए उनकी कि याद निश्चित रूप से आना और तौर तो पर पॉलिटिक्स में भी हमेशा हमें उन्हें उनका मार्गदर्शन मिला आज मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा मगर अजहर हुसैन साहब के बारे में इतना जरूर कहूँगा वे हमेशा से कौम के एक के लिए कौम के तरक्की के लिए तौर तो हमेशा का होता है और खास तौर तो आज परीक्षा स्पर्धा लेने के बाद बत्तीस हजार बच्चों ने के इसमें सहभाग दिया क्यों किए उन्होंने स्पर्धा क्यों मोहम्मद फारूक विदर्भ न्यूज़ खामगांव